चलो देखते हैं आज किसकी बारी है। 1 2 3 4 इसमें तो मोटू का नाम आ गया। चलो फिर। अरे यहाँ तो खाना रखा हुआ है पर इस पे तो ताला है, इसका क्या करें? हाँ पर मेरे पास एक आइडिया है। चलो ओए मोटू बाहर आ। कौन है रे, क्या चाहिए? कुछ नहीं पर हम तो ये आपको अंडे गिफ्ट करना चाहते हैं, ये लो। अरे वाह, थैंक यू। चलो तो हम चलते हैं। अरे रुको, खाना तो खा के जाओ। हमें थोड़ा सा काम है फिर कभी। ऐसा है तो ये गिफ्ट ले जाओ। चलो ठीक है तो हम खाना खा लेंगे। तो ये लो, खाना शुरू करो। थैंक यू मोटू भाई खाना ऑफर करने के लिए। आज से इतना बढ़िया खाना खा के मजा ही आ गया। चलो तो फिर अब हम चलते हैं। अरे वाह यार, इतने सारे अंडे। अरे रुको, अब इसे क्या हुआ? मुझे तुम्हें कुछ देना है, ये लो। अच्छा ये देना है तो थैंक यू। तो चलो अब चल के अपने अंडे देखता हूँ कि फ्रेश तो है ना। अरे ये तो नकली है और ये भी नकली है और ये सारे नकली है। क्यों बे, नकली अंडा देके जाती हो? नकली अंडा देना तो बहाना था, रियल में तो हमें खाना खाना था।